Today we are operating deviated nasal septum with allergic rhinitis, and patient is athlete by profession and she does marathon. So basically patient को क्या दिक्कत होती है जब भी patient running करती है, because patient की नाक की हड्डी, ये जो नाक की हड्डी है, this is so much deviated, उसकी वजह से patient को एक तरफ से नाक से सांस नहीं आती एंड उसकी वजह से पेशेंट की परफॉर्मेंस ख़राब होती है। एंड ऑन टॉप ऑफ दैट पेशेंट इज़ हैविंग एलर्जिक राइनाइटिस। एलर्जिक राइनाइटिस में क्या होता है, पेशेंट को जब भी पेशेंट रनिंग करती है तो स्नीजिंग, नेसल डिस्चार्ज, नेसल ब्लॉकेज एंड इचिंग शुरू हो जाती है पेशेंट को, उसकी वजह से पेशेंट की परफॉर्मेंस और ख़राब हो जाती है। सो व्हाट वी आर गोइंग टू डू, हम जो ये डेविटेड पार्ट है नाक का, जो ये डेविटेड सेप्टम है, इसको हम करेक्ट करेंगे सो दैट जो एयरवे है वो वापस से पेटेंट हो जाए एंड पेशेंट को ब्रीदिंग बेटर हो जाए। एंड सेकेंडली, जो पेशेंट को एलर्जिक राइनाइटिस है जिसकी वजह से पेशेंट को नाक में इचिंग होती है, छींकें आती हैं, नाक बंद हो जाती है, नाक से पानी आता है, उसके लिए हम क्या करेंगे, देयर इज़ अ नर्व विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल दीज सिम्टम्स विच इज़ पोस्टीरियर नेसल नर्व। ये जो नस होती है इसकी वजह से ये सारे सिम्टम्स आते हैं। सो व्हाट वी आर गोइंग टू डू, हम दूरबीन से जाएंगे, एंडोस्कोपिकली जाएंगे, विल ट्रेस दिस नर्व एंड हम इसको बाइपोलर कॉटरी से यहाँ पे इसको काट देंगे एंड दैट विल टेक 10 minutes on each side of the nasal cavity. So this is what we are going to do. So let's just do it.